हेलो गाइज, इस टीवी को पार्टी के घर में बनाने आया हूँ। आप लोग देख सकते हैं, इसका पिक्चर बढ़िया आ रहा है, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं है। तो 2 दिन से साउंड नहीं आया। आप लोग देख सकते हैं, ये प्लग ऑन है, ये पिक्चर है, लेकिन कोई साउंड नहीं है। देखते हैं इसका फॉल्ट किधर है। तो आप लोग को दिखाऊंगा इसका फॉल्ट कहाँ है। तो ये मीटर है, पहले इसका पावर सेक्शन वोल्टेज मापेंगे। तो पावर सेक्शन का वोल्टेज देखिए, ये वाला वोल्टेज 110 सही है, ये वाला भी वोल्टेज सही है, ये वर्टिकल का वोल्टेज है। और ये 11 वोल्ट, ये भी सही है। ये जाता है रेगुलेटर आईसी से, जो 8 और 5 वोल्ट रेगुलेट करके आईसी में देता है 11 वोल्ट से। ये वोल्ट सही है। और ये है साउंड का वोल्ट, जिसमें साउंड आईसी में जाता है। साउंड आईसी का वोल्ट भी सही है। लेकिन आप लोगों को देखा होगा दोस्तों, यहाँ पे जो साउंड आईसी है, उधर जो साउंड का आउट पिन है, ये आउट पिन का कॉन्डेंस का माइनस, ए प्लस। इस वाले पिन पे इसका वोल्टेज जो सप्लाई वोल्ट है उससे आधा होना चाहिए। हाँ, तो आधा ही है, ये भी सही है। मतलब ये साउंड आईसी अभी सही है, साउंड आईसी में कुछ नहीं हुआ। इसके बाद आप लोग देख सकते हैं, यहाँ जो ऑडियो वीडियो जो कॉर्ड है, यहाँ ये कुछ ऐसे लूज मार रहा है। आप लोग देख सकते हैं, पिक्चर भी हल्का सा ऐसे करने से पिक्चर भी चले जा रहा है और वापस आ रहा है। तो पहले यहाँ जो ए भी का इनपुट पिन है, इधर ड्राई हो गया, और जो मेन आईसी है इधर अभी ड्राई है। तो पहले इस जगह का ड्राई मार के देखते हैं टीवी सही होता है कि नहीं। हटता हूँ नहीं। जैसे चालू कर लो, एटाई ऑफ करो। आप लोग देख सकते हैं, इधर वायर से झलाई किया, लेकिन फिर भी ये नहीं हुआ। इधर के जो ऑडियो वीडियो बेस है, ये बेस खराब है, ठीक है। इसलिए मैंने AV2 में एक्सटर्नल ऑडियो वीडियो बेस लगा दिया। आप लोग देख सकते हैं, ए वाला लगा दिया। और ये चाइना किट है, इंस्टॉल किया है ये फिलिप्स कंपनी टीवी के अंदर। तो आप लोग देख सकते हैं, ये भी एक्सटर्नल AV लगा दिया। और AV2 से इधर AV2 वाला पॉइंट है, इधर से AV2 वाला जैक लगा दिया। अभी देखते हैं इसमें पिक्चर आते हैं कि नहीं और साउंड आता है कि नहीं। AC प्लग दिया। সরকার দিয়ে 500 সুপার মান্থলি লটারি প্রথম পুরস্কার 2.5 কোটি গ্যারান্টি। आप लोग देख सकते हैं, पिक्चर और साउंड दोनों ही ओके है। तो ये टीवी पूरी तरह से रिपेयर हो गया है। সরকারের মূর্তিকে আগলে ধরে রেখেছেন। इसी तरह के नए नए जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और जो नए मैकेनिक है,
सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। থেমে থাকতে চাই, চেয়েছিলাম ওখান থেকে প্রেরণা সৃষ্টি। और कुछ दिक्कत आए तो न्यूज फ्लैश कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। डिटर्जेंट पाउडर मेरा सफेद तुरंत खुले भरपूर झाग दे, मेरी चॉइस मेरा सफेद।